बहुत सारी कंपनियों का डिस्ट्रिक्ट लेवल पे रिटेल, होलसेल और इस तरह का मैंने काम किया। उस समय मैं बात कर रहा हूँ सन 2020 के आसपास। उस समय मेरे पास दो रास्ते थे, या तो मैं ट्रेडिशनल की भी बारीकियों को मैं समझ चुका हूँ, अपने खर्चों को कम करके मैं इस सेक्टर में टिका रहा हूँ। तो मुझे एक बात समझ में आया कि लाख 1.5 लाख रुपया तो मुझे ट्रेडिशनल से एक स्टेबल इनकम आ रही है, और दूसरा ये था कि मैं थोड़ा कंफर्ट जोन छोड़ूं और मैं एक बार फिर से एमएलएम में बाउंस बैक करूं, क्योंकि इस बीच में मार्केट काफी बदल चुका था, बहुत सारी प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी और इस तरह की चीजों का मैंने देखा था। तो एक बार मेरी हिम्मत थी कि एक बार मैं फिर से बाउंस बैक करूं। मैंने एमएलएम में बाउंस बैक किया, और जनरली लोग बोलते हैं कि एमएलएम करके गड्ढे में जाते हैं, एमएलएम करके कर्जे लेते हैं और बाद में जॉब करके और बिजनेस करके लोग कर्जा सधाते हैं। लेकिन मैं ऐसा व्यक्ति था जो 50 लाख का कर्जा मैंने ट्रेडिशनल में लिया और वापस एमएलएम में आकर उसको खत्म किया।